शर्म आनी चाहिए उस डायरेक्टर और प्रोड्यूसर को जिसने वेलकम 3 में हमारे हिंदुस्तान के सबसे बड़े आर्टिस्ट नाना पाटेकर को नहीं लिया। अरे जिसकी वजह से वेलकम पिक्चर हिट हुई थी, जिसने वेलकम के अंदर आग लगा दी थी, पूरे हिंदुस्तान को एंटरटेन कर दिया था, जिस पिक्चर ने पूरे वर्ल्ड को एंटरटेन कर दिया था, उसके डायरेक्टर प्रोड्यूसर को करोड़ों रुपया कमा के दिया था। उसको शर्म आनी चाहिए कि वेलकम 3 में नहीं लिया उसको, नाना पाटेकर को। कौन देखने जाएगा वीडियो? क्योंकि वेलकम 3 का नाम ही दूसरा नाना पाटेकर है, और जिस पिक्चर में नाना पाटेकर नहीं और वो भी वेलकम में, उस पिक्चर की तो वाइब ही नहीं है। उस पिक्चर को देखने का सवाल ही पैदा नहीं हो।